महाराज जी, जब मन में दो आवाजें आती हैं, एक कहती है ये कार्य करो और दूसरी कहती है इसे मत करो, तो हम कैसे समझें कि ये मन की आवाज है या अपने आत्मा? हृदय में चार वृत्तियां उदय होती हैं। एक निश्चय करने की, जिसे बुद्धि कहते हैं, एक संकल्प विकल्प करने की, जिसे मन कहते हैं, और एक चिंतन करने की, जिसे चित्त कहते हैं, और एक कर्ता और भोक्ता भाव की, मैं ये करूंगा, मैं ऐसा भोगूंगा, उसे अहंकार कहते हैं। उसे अंतःकरण चतुष्टय कहते हैं। मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार। ये एक का नहीं है निर्णय, ये पूरे चारों में मिलकर के होता है। मन संकल्प करता है ये क्रिया की जाए, तो बुद्धि निर्णय करती है ये गलत है,